नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली ग्लो न्यूज और मैं हूं आपके साथ सपना। चलिए रुक कर लेते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। कफ सिरप से बच्चों की मौत हो रही है। अभी तक राजस्थान सरकार ने नीचे लेवल तक कोई ऑर्डर जारी नहीं किया है कि इस कफ सिरप को रोक दिया जाए। वैसे ही जवानी जमा खर्च चल रहा है। दूसरा, किसी भी प्रकार का सर्वे नहीं किया गया है कि कफ सिरप, क्योंकि राजस्थान का जो मॉडल है उसके अंदर सारे पेशेंट और सारी दवाइयां ऑनलाइन हैं। ये चेक कर सकते हैं कि ये कफ सिरप हमने किस किस दिन किन किन लोगों को दी है। वहां पे डॉक्टर्स की टीम जाके उन कफ सिरप को वापस भी लेके आ सकती है। उन लोगों को घर घर जाके सर्वे भी ये लोग कर सकते हैं, लेकिन उस ओर भी सरकार का कोई ध्यान नहीं है। इसी प्रकार से कल की मैं बात करूं राजस्थान के हेल्थ मॉडल की ही, तो कल जो है एसएमएस, जो कि राजस्थान का तो सबसे बड़ा हॉस्पिटल है ही, लेकिन देश के भी सबसे बड़े हॉस्पिटल्स में से एक है, वहां आईसीयू के अंदर आग लग जाती है। आग लगने के 24 घंटे से भी अधिक समय बीतने के बाद तो चिकित्सा मंत्री जी वहां पे पहुंचते हैं। पेशेंट जब आग लगती है उसके बाद जिनकी बचाने की जिम्मेदारी थी, जो लोग जान बचाने के लिए वहां एडमिट हुए थे और जिनके भरोसे एडमिट हुए थे, वो लोग आग लगते ही जैसे ही उनके परिजनों ने इसकी सूचना दी तो वो लोग छोड़ के भाग गए। जिनकी जिम्मेदारी थी उनको निकालने की, और उनके परिजन स्वयं अपने पेशेंटों को निकालने में लगे रहे, और इससे 8 लोगों की कल मौत हो चुकी है। और मैं ये कहना चाहूंगा, ये आंकड़ा बढ़ेगा। उस आईसीयू के अंदर जो लोग 11 एडमिट थे, स्वयं में गया, जो जिंदा बचे हैं उनका बताया नहीं गया कि वो कौन से वार्ड में शिफ्ट हैं। 2 वार्ड खुद में चेक करके आया, उन्होंने कहा सब इस वार्ड के अंदर हैं। डॉक्टर मेरे साथ गए, वहां जाके पूछता है, कहा हमें नहीं पता, सब दूसरे वार्ड में होंगे। फिर दूसरे में गए, वहां पूछते हैं तो कहते सब वो तीसरे वार्ड में होंगे। तो ये स्थिति है कि वो आंकड़ा भी मौतों का छुपाया जा रहा है। उनको वेंटिलेटर पे लिया हुआ है, आप देख लेना, किसी को आज, किसी को कल, किसी को परसों, किसी को आने वाले 1-2 रोज के अंदर ये लोग उनकी डेथ डिक्लेयर करेंगे। और जो उनके परिजन हैं उनको डेड बॉडी लेने के लिए उनको कल धरना देना पड़ा। मुख्यमंत्री जी रात को गए तो परिजनों को 1 किलोमीटर तक पीट पीट के खदेड़ दिया गया कि वो अपनी बात सीएम के सामने नहीं रख सके। सीएम आए, सीएम आने के बाद सारा हॉस्पिटल को बढ़िया तरीके से साफ कर दिया गया और सारे सबूतों को मिटा दिया गया कि कोई कुछ बाद में हो ही नहीं पाए। तो ये स्थिति जो है राजस्थान के इन लोगों ने कर दी।